के बपोले जल उठे सीने की आग से कितनी सरस मजा गीत मा रचना मा आनंद बक्शी साहब ने लिखी है कि माजी जो नाव डुबोए उसे कौन बचाए यानी घर का भेदी जब लंका ढाए तो क्या हालत होती है इंसान को बताया गया है तो एक शायर कहते हैं कि दिल के फफोले जल उठे सी, सीने की आग से और घर को ही आग लग गई घर के चराग से जब घर का बेदी लंका गाता है तो यही होता है चिंगारी कोई भड़के उसे कौन बुझाए है? है ना चलिए एक और कलाकार से आपका परिचय करवाते हैं ये एक बहुत अच्छी बात है कि रॉयल एकेडमी ऑफ इंडिया जो आपका महकमा है राजकोट शहर की ये जो संस्था है इस संस्था में जुड़े हुए जो लोग हैं इसको फिर चाहे वो रंग करने वाले इसको चलाने वाले आदमी चंद्रकांत भाई शेठ साहब हों या अगला गीत लेकर आने वाली हमारी एंजल गांधी जी हो ये तमाम वो लोग हैं जो शौकिया तौर पर संगीत के इस शौक को बहुत खूबसूरत तरीके से सजोए हुए हैं और साथ साथ अपनी सोशल जिम्मेदारी को अपनी सामाजिक दायित्वों को भी निभाते हैं सोशल सर्विस का काम भी एंजल जी करती हैं बिजनेस वुमेन है और मैं कह सकता हूं कि एक बहुत अच्छी गायिका भी है तो ये भी एक मोहब्बत वाली ही बात लेकर आई है मोहब्बत भी ये ऐसा एक कहते हैं कि वो शादी वाले मामला है कि लड्डू ऐसा खाए वो भी पछताए, ना खाए वो भी पछताए। तो मैं समझता हूँ कि मोहब्बत में भी दिलीप भाई यही मामला है प्रेम भी जैन था एने था है ना बाकी तो दरेक एटले आवा आ, आवी सिचुएशन में भी घणु बधु लखायु छे एक शायर बहुत सुंदर मजा की बात करी छे कि दिल दो વાહ તમને આપેલું લાગે છે હો બોલે એમને ખબર છે કે દિલ દો કોઈસી એક કો વો ભી કસી નેકો યે મંદિર કા પ્રસાદ નહીં હે જો બાટતે ફિરો હરેક કો ક્યા બાત પણ એના વિપ્રિત એક કવિ એક એક શાયર લખી દે વો અદ્ભુત લખ્યું છે બહુ જ અદ્ભુત લખ્યું છે આ ગીત જે ગીત આપરે પછી સંભળાવા જોઈએ રતાજી નું bàiલું એના માટે બહુ જ અદ્ભુત આ શાયરે લખ્યું છે શું લખ્યું છે મને નથી ખબર તમે ગાઈને કહી દો આ બધાની તાલીઓ એટલી બધી વાગે છે કે દરેક કલાકારો ખૂબ જ પ્રોત્સાહિત થઈ રહ્યા છે